एवरीवन वेलकम टू अनदर वीडियो। और मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था एंड मैं राइड्स पे जा रहा हूँ, तो मैंने अपनी बाइक से आपको नहीं मिलवाया है एंड दिस इज़ माय बाइक। एंड आप माइट भी इसको रॉयल एनफील्ड थंडरबर्ड के नाम से जानते होंगे, लेकिन मेरे लिए मैंने इसका नाम रखा है नियति। नियति मीन्स बेसिकली डेस्टिनी। तो मैं आपको इस बाइक से मिलवाऊंगा क्या क्या मॉडिफिकेशंस मैंने करवाई है, बहुत पैसा लगाया है एंड पैसा नहीं है, इट्स अ इन्वेस्टमेंट। और मॉडिफिकेशन भी नहीं बोलूँगा, इट्स अ कस्टमाइजेशन। मतलब लाइक 90% जो है कस्टमाइजेशन है एंड 10% मॉडिफिकेशन है। इंजन के अंदर कोई चेंजेस नहीं है। मैं आपको मतलब दिखाता हूँ कौन से मैंने चेंजेस कराए। और ये जो है मतलब लाइक 80-90% जो है मेरी बाइक तैयार हो चुकी है। अगर मैं कुछ 10% और चाहूँ तो मैं कुछ मॉडिफिकेशंस करा सकता हूँ। अदरवाइज़ दिस बाइक इज़ अ कंप्लीट पैकेज। मतलब लाइक मैं रेगुलर बेसिस पे इसको ऐसे ही चलाता हूँ, कोई चीज़ों को मतलब चेंज नहीं करता। तो अब यहाँ से हम सीधा चलते हैं मॉडिफिकेशंस पे। सो भाई मैं बाइक के बारे में बात करूँ तो आप मेरी बाइक देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है। मतलब आपको ये लगेगा नहीं, इट्स अ थंडरबर्ड। एंड मैं आपको इसकी मॉडिफिकेशंस में लेके चलूँ तो सबसे पहले जो है वो मैं लेके चलूँगा इस वाइज़र पे। मेरे को जो फैट बॉयज़ होते हैं हार्ले डेविडसन के, मेरे को एक बड़ा वाइज़र चाहिए था। लोग माइट भी एक हिमालयन का यूज़ करते हैं, बट मेरे को हिमालयन या छोटा नहीं चाहिए था, मेरे को एक बड़ा चाहिए था। उसके लिए मैंने ये वाइज़र लगाया, उसके ऊपर थोड़ी सी रैपिंग कराई एंड नेट्स के ऊपर मैं बाद में आऊँगा। और आगे आप देख सकते हैं इसके अंदर ये जो जाली है ये मैंने अलग से लगवा रखी है। ये जो जालियाँ होती है ये मतलब लाइट सारी लाइट्स के कवर रहते हैं, वो मैंने अलग से लगवा रखे हैं। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पर मैं जिम पे जा रहा था एक्चुअली, बाइक पे टैंक पे स्क्रैच आ गया था 1 महीने के अंदर ही। तो बाइक को मैंने हटवा दिया था, मतलब साफ़ करके हटा दिया था। बट मैंने उसके लिए इसके ऊपर रैपिंग हर जगह पूरी बाइक पे मैंने मतलब उस पार्ट्स पे भी एंड टैंक पे भी मैंने रैपिंग करा रखी है। और इसके बाद हम इट्स अ लेग गार्ड। कंपनी हमारे को लेग गार्ड नहीं लगा के देती और मैंने ये वाला लेग गार्ड इसके अंदर लगा रखा है। बहुत अमेजिंग लगता है मेरे को एंड थोड़ा सा मतलब बाइक को ना थोड़ा बड़ा लुक देता है, मतलब एज इन द बिग साइज़। अगर इसके ऊपर मैं सोच रहा हूँ रोप भी लगवाने का, रोप की रैपिंग भी कराने का। रोप रैपिंग नहीं होती बट रोप लगती है। और लाइट्स के बारे में बात करूँ, दीज आर वेरी पावरफुल लाइट्स। और इसके अंदर जैसे DRL आपको मिल जाती है, आपको दिख रहा है इस टाइम, बट स्टिल मेरे को जब हाईवेज़ में होते हैं या मैं कहीं जाता हूँ तो मेरे को लाइट कम लगती है। इसकी वजह से मैंने जो है अपनी कुछ फॉग लाइट्स मैंने लगा रखी है, बहुत पावरफुल है। अगर मैं कुछ फुटेज अपनी राइड्स की दिखा सका तो मैं ज़रूर दिखाऊँगा। और इसके बाद मैं यहाँ पर पीछे आऊँ तो मैं हैंडल पे आता हूँ। इसके बाद हैंडल के अंदर हमने यहाँ पर लगवा रखा है चार्जर भी आप जब मार्केट में जाएंगे ना, बहुत तरीके के चार्जर्स होते हैं। एक तो सबसे पहले वो जो स्पाइडर वाला आता है ना, स्पाइडर वाला बिल्कुल भी मत लेना। सबसे इंपॉर्टेंट है नट माउंटिंग। ये जो नट तरीके से माउंटिंग होती है ना, ये मतलब ये लाइक ऐसे करके खुलता है और ऐसे करके ही बंद हो जाता है। नट के साथ आप ये देख रहे हैं कि लाइक ये जो है ना, इसका जो शेपिंग है वो अलग से दे रखी है। मतलब यहाँ पर एक बार फ़ोन डल गया ना तो चाहे जितना मर्जी को कुछ हो, वो नीचे ही मतलब यहीं पे रहेगा, वो स्लिप नहीं खाएगा। ये बहुत बढ़िया चीज़ है। माउंट प्लस में चार्जर है, यहाँ पर आपको इसका फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, बहुत अमेजिंग चार्जिंग है। मतलब मैं लिखा हुआ है 5 वोल्ट 2 एम्पियर एंड मैं 18 वाट वाला, मतलब जो मेरा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है क्वालकॉम 3.0, उसको चार्ज करता हूँ। बहुत अमेजिंग चार्ज होता है। एंड उसके बाद मैं करूँ तो मैंने यहाँ पर एक फ्लैशर लगा रखा है। फ्लैशर का काम होता है, हमारी जैसे बाइक ऑन है, हमने इंडिकेटर दिया तो मेरी बार एंड लाइट्स पे भी आएंगे हम, मेरे सारे इंडिकेटर्स तो जो है वो ब्लिंक करने लग जाते हैं। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर इसको बंद करूँ तो जैसे मैंने स्विच को बंद कर दिया, अब हम यहाँ पर आते हैं बार एंड लाइट्स के ऊपर। तो बार एंड लाइट्स भी ये ट्विन शेडिंग के अंदर है। अभी जो है वो हमारा सिर्फ नॉर्मल DRL चल रहा है। इसको मैं कर देता हूँ, ऑफ़ कर दिया मैंने। एंड मैं अगर इसकी लाइट जलाता हूँ आगे की फॉग लाइट, तो आप ये देखिए कलर कैसा स्विच हो रहा है, तो बहुत अमेजिंग। और अभी इसी हाथ जब मैंने ऑन किया है तो मैं आपको इसकी थोड़ी सी बता देता हूँ। बहुत पावरफुल लाइट्स है, आपको माइट भी थोड़ी सी लग रही हो बट दीज आर वेरी पावरफुल लाइट्स। एंड उसके बाद हम नेक्स्ट मॉडिफिकेशन पे चलेंगे। इन स्विचेस को मैं बंद कर देता हूँ, इसको ऑन करके इग्निशन में कर देता हूँ बंद। उसके बाद वाइज़र की कुछ माउंटिंग्स है यहाँ पर। एंड उसके बाद ये आता है हमारा बैग। दिस इज़ द राइनॉक्स ऑप्टिमस M। इससे बड़ा मैग्नेटिक टैंक बैग नहीं आता। मेरे पास काफ़ी ऑप्शंस मैंने बहुत सारे यूज़ करे। गॉड्स का मैंने R2 करके आता है मैग्नेटिक वाला। R1 जो है वो नॉन मैग्नेटिक है, R2 जो है वो मैंने यूज़ करा है। 1800 का आजकल में आ रहा है। उसके अंदर बहुत कम स्टफ़ आ जाता है। इसके अंदर मैं डेली बेसिस पे अपना लैपटॉप लेकर रखता हूँ। लैपटॉप, टैबलेट, फ़ोन के चार्जर, लैपटॉप का चार्जर, अपना वॉलेट, और मतलब आप देखोगे यहाँ पर तो आपको एक दूसरा फ़ोन मिल जाएगा। मेरा GoPro भी इसी के अंदर पड़ा रहता है। मेरी सब चीज़ें जो है वो इसी बैग के अंदर रहती है।
एंड उसके बाद बात करूँ तो मैंने यहाँ पर जो सीट देख रहे हैं आप, सीट के अंदर इट्स नॉट अ कस्टमाइज सीट, ये सीट कवर है। तो ये सीट कवर भी मैंने करोल बाग से लगवाया था। नेट्स के ऊपर मैं बाद में आऊँगा। और यहाँ पर फ़िलहाल के अंदर और कुछ नहीं है। मैं बैक पे आऊँ तो दिस इज़ द बैकरेस्ट विद कैरियर, मतलब एज इन यहाँ पर आप सामान भी रख सकते हो और बैकरेस्ट भी बहुत ज़रूरी है। मैंने देखा कि लाइक जब पीछे बंदे बैठ रहे थे ना तो वो थोड़ा सा पीछे जा रहे थे, और प्लस में मेरे को एक कैरियर तो चाहिए था, मैंने बैक सपोर्ट के साथ विद कैरियर लिया। तो इसके बाद अगर मैं नेट के बारे में बात करूँ तो नेट पे यहाँ पर मैं कुछ बॉटल्स या मैं अपना हेलमेट रख सकता हूँ। एंड उसको कॉम्प्लीमेंट देने के लिए, मतलब थोड़ा सा ऑफ रोडिंग के लिए मैंने यहाँ पर भी इसको यूज़ करा है। और आप इसका अगर टैंक बैग को निकालेंगे तो आप देख सकते हैं कि मैंने बाइक के अंदर यहाँ पर भी इसको दिया है, थोड़ा सा मतलब बाइक की अलग थोड़ी सी लुक आती है। और इसके बाद मैं भूल गया था बताना, बट आप देख सकते हैं इस हाथ पे, दिस इज़ माई डबल बैरल एग्जॉस्ट, मतलब दिस इज़ द लाउडेस्ट। मैं आपको बता सकता हूँ इससे ऊपर कोई चीज़ नहीं है, इससे लाउड जो है रॉयल एनफील्ड के लिए कोई भी एग्जॉस्ट नहीं है। पहले मैं आपको इसका नॉर्मल इग्निशन के अंदर आपको आवाज़ सुनाता हूँ। लेट मी पुट इट ऑन न्यूट्रल। न्यूट्रल पे हो गई है। अब मैं आपको सुनाता हूँ इसकी आवाज़। ये जो है आपको आइडल के अंदर आप सुन रहे हैं इसकी आवाज़ है। जब मैं इसको मतलब मेरी पावर यहीं पे अपनी वीडियो ख़त्म करते हैं भाई। बहुत अमेजिंग मज़ा आता है एग्जॉस्ट के साथ, बाइक के साथ मैं राइड करता हूँ। संडे DRER ग्रुप के साथ मैं एंजॉय करता हूँ, बहुत मज़ा आता है, बहुत ज़्यादा फाड़ मज़ा आता है। एंड अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं दोस्तों एक ग्रुप जिसके अंदर बहुत सारे बंदे हैं तो आप कर सकते हैं दोस्तों। इंस्टाग्राम पे मेरे को DM करें, कमेंट करें, यूट्यूब पे नीचे अपन आप ग्रुप के अंदर लेने की कोशिश करेगा। इसी के साथ वीडियो ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ आपको एग्जॉस्ट की वीडियो पसंद आई होगी। अगर कुछ मॉडिफिकेशंस के बारे में पूछना है या आपको नियति के बारे में कुछ पूछना है, मैंने कौन सी चीज़ें करा रखी है, तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में।